हेलो फ्रेंड्स, आज अपने एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करते हैं। वेंटिलेटर सीरीज़ का एक अगला पार्ट है। ट्रबल शूटिंग में आपको कई बार एक अलार्म दिखती है, मतलब हाई प्रेशर अलार्म, कि पेशेंट के मतलब ब्लिंक होता रहता है कि प्रेशर इज अलार्म। तो अपने क्या करते हैं, अलार्म को साइलेंट कर देते हैं। अगर जिसको नहीं पता तो साइलेंट कर देते हैं, म्यूट कर देते हैं अलार्म को और फोकस नहीं करता है। पर अपने को ये मिस्टेक नहीं करनी है। तो एक तो अपने को इस अलार्म का जो भी अलार्म बजती है वेंटिलेटर की, तो हमेशा देखना है कि लो अलार्म बज रही है, कैसी हाई वॉल्यूम अलार्म बज रही है, या प्रेशर अलार्म है, या कुछ भी वेंटिलेटर ग्राफ। तो ग्राफ अपने पहले डिस्कस कर चुके हैं। तो एक और अगला इंपॉर्टेंट पार्ट आप डिस्कस करते हैं अपने। एक वेंटिलेटर में दो बटन होते हैं, एक इंस्पिरेटरी होल्ड और एक एक्सपिरेटरी होल्ड। तो ये वेंटिलेटर के जो में मैक्वेट हमारे यहाँ अवेलेबल है, तो मैक्वेटमेंट में तो राइट कॉर्नर में, या कोई भी वेंटिलेटर मोस्टली राइट साइड एकदम उसके स्क्रीन के नीचे होते हैं, दो बटन्स होते हैं, इंस्पिरेटरी होल्ड और एक्सपिरेटरी होल्ड। मौका मिलेगा तो लाइव भी डेमो दिखा दूंगा, पर एक थ्योरी पता होगी तभी डेमो में मजा आएगा। तो आप ये जो फीचर्स है इंस्पिरेटरी होल्ड, ये दो बटन का यूज़ क्या है, ये मोस्ट ऑफ द जो न्यू रेजिडेंट्स होते हैं उनको किसी को आइडिया ही नहीं होता। तो अब देखते वो ये इंपॉर्टेंट जो बात है, ये बटन दो वॉल्यूम, पेशेंट कोई भी वॉल्यूम कंट्रोल मोड पर होगा वेंटिलेटर पर, वॉल्यूम कंट्रोल मोड पर, तब ये दोनों बटन बहुत काम के हैं। इंस्पिरेटरी होल्ड का एकदम शाब्दिक अर्थ क्या है, जब इंस्पिरेशन वेंटिलेटर देता है उसको अपने होल्ड करते, होल्ड फॉर 2 to 3 सेकेंड्स। ये एक्सपिरेटरी होल्ड का मतलब क्या है, एक्सपिरेशन जो पेशेंट का होगा उसको अपने होल्ड करेंगे। ठीक है, तो अब बेसिक अपने चलते हैं आगे, तो डिस्कस करते हैं प्लेटू प्रेशर क्या होता है। प्लेटू प्रेशर मतलब आपने सुना होगा प्लेटू प्रेशर और पीक इंस्पिरेटरी प्रेशर। तो आप इस ग्राफ्स आप देख सकते हैं। तो ये है पीक इंस्पिरेटरी प्रेशर, कितना एक टाइडल वॉल्यूम जरूरत होती है उसका पीक प्रेशर, पी पीक बोलेंगे, या प्लेटू प्रेशर ये होता है। ठीक है, इसकी डेफिनेशन क्या है, द प्रेशर which needed to maintain lung inflation in absence of airway। मतलब प्रेशर needed to maintain the lung inflation in the absence of airway, मतलब उसके एयर जो प्रोसेस खत्म हो चुकी है ना एयरवे की, इंस्पिरेशन की, और उसके बाद में रिमेनिंग जो प्रेशर चाहिए है और जो बचता है, तो इसको प्लेटू प्रेशर कहते हैं। यहाँ पर पूरा इंस्पिरेशन स्टार्ट हुआ और ये एक्सपिरेशन है, तो ये है। ठीक है, लंग इन्फ्लेट रहता है इस वजह से। पीक इंस्पिरेटरी प्रेशर, द प्रेशर यूज टू डिलीवर द टाइडल वॉल्यूम बाय ओवरकमिंग द नॉन इलास्टिक एयरवे एंड इलास्टिक रेजिस्टेंस। ठीक है, अब इन डेफिनेशंस को आप भूल जाओ, सिंपल सी बात है। प्लेटू प्रेशर, पीक इंस्पिरेटरी प्रेशर क्या होता है, इलास्टिक और नॉन इलास्टिक एयरवे, मतलब कि ऊपर एयरवे वाले पार्ट। आपको एक बार मैंने पहले डिस्कस किया था, लंग्स का जो एयरवे है, एयरवे किसको बोलेंगे, ये ऊपर वाला पार्ट एयरवे है। ठीक है, और नीचे वाला पार्ट कंप्लायंस है। तो टोटल पीक इंस्पिरेटरी प्रेशर का मतलब क्या, ओवरकमिंग ऑल, मतलब एक वेंटिलेटर को लंग्स में एयर देने के लिए कितना रेजिस्टेंस को ओवरकम करना पड़ेगा, एक तो ऊपर वाले अपर पार्ट का और लोअर लंग्स पार्ट का, इस टोटल का जितना प्रेशर चाहिए डिलीवर करने के लिए, उसको अपने बोलेंगे पीक इंस्पिरेटरी प्रेशर। और जो रिमेनिंग जो है, और प्लेटू प्रेशर क्या होता है कि डिलीवरी के बाद में ये मान लो इसका कोई भी प्रेशर रिमेन रहे, जिससे कि लंग डिफ्लेट ना हो, तो उसको प्लेटू प्रेशर कहेंगे। चलो इम्पोर्ट आपको डेफिनेशन समझ में आनी चाहिए। नॉर्मली क्या बोलेंगे इसको, प्लेटू प्रेशर कितना होना चाहिए, नॉर्मली लेस देन 30 होना चाहिए। ये बात आपको ध्यान रखनी, नॉर्मली प्लेटू प्रेशर नॉर्मल लेस देन 30। अब आपको नॉर्मल पता होगा तभी आप अबनॉर्मल देख पाओगे। और अपने अबनॉर्मलिटी की बात करते हैं जो मोस्ट कॉमन एनकाउंटर्ड होती है। पीक इंस्पिरेटरी प्रेशर कितना होता है, अब ये क्या है कि सब बुक्स में अलग अलग वेरी करता है, बट आप नॉर्मली टोटल जो प्रेशर अपने बोलोगे, प्रेशर आप जो वेंटिलेटर के साइड में, अपने वेंटिलेटर में जो ऑप्शंस होते हैं, बटन होते हैं, उसमें आइडिया अपने पता लगा सकते हैं कि इसका प्लेटू प्रेशर कितना है। पीक इंस्पिरेटरी प्रेशर उसमें शो होता है, तो उसमें अपने इंस्पिरेटरी होल्ड का बटन दबाते हैं, उससे प्लेटू प्रेशर वो दिखा देगा। कैसे, टोटल PIP, पीक इंस्पिरेटरी प्रेशर प्लस टोटल प्रेशर, प्लेटू प्रेशर मिला करके होता है ये। तो इसमें से प्लेटू प्रेशर में से अपने ये पीक इंस्पिरेटरी और ये टोटल माइनस कर देंगे तो अपना प्लेटू प्रेशर आ जाएगा। अब ये क्या होगा, अब मैं आपको इसके एक सिग्निफिकेंस और आगे बता रहा हूँ। अपने टोटल इसको 30 to 35 सेंटीमीटर वाटर अपने इसको मान सकते हैं नॉर्मल लंग्स, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इससे ज़्यादा है तो ये मतलब पेशेंट को ARDS या इंटरस्टिशियल लंग डिजीज कुछ है। तो ओवरऑल आप 25 या 30 के अंदर उसका होना चाहिए पीक इंस्पिरेटरी प्रेशर। अब इसके पैथोलॉजी की बात करते हैं। जनरल मैंने बता दी, थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है क्योंकि अपने कभी पढ़ा नहीं, एक दो बार आप पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा। अब अपनों अब ये प्रेशर आपको अलार्म दिख रहा होगा, कभी कई बार तो हाई पीक अलार्म, मतलब प्रेशर अलार्म, तो वो प्रेशर में पैथोलॉजी किस एरिया की है, आपको अलार्म तो वो दिखा रहा है पर आपको पता नहीं लगा पा रहे हो कि वो अलार्म किस चीज़ का है। उस समय ये बटन काम आता है, इंस्पिरेटरी होल्ड वाला बटन। और इंस्पिरेटरी होल्ड बटन में आप क्या करोगे, तो आप जो ये प्रेशर, ये ग्राफ दिख रहे हैं, ये तो इसमें ये ग्राफ मैं आपको एक बार वापस यहाँ बना के बताता हूँ कि ये जो ग्राफ है, ठीक है, ठीक, ये ऐसे नॉर्मल ये गया, तो नॉर्मल अपनों ने बोला है कि ये इसका नॉर्मल ये अपने 25 मान लो, ये 35 टोटल प्रेशर ना ये है। और अब इसी के अंदर अगर कुछ पैथोलॉजी होगी तो आपके हाई अलार्म का एक अलार्म बजा, हाई अलार्म बज रहा है, तो आपको क्या पता लगेगा इश्यू प्रॉब्लम का है, प्रॉब्लम एयरवे में है
या प्रॉब्लम इसके लंग्स में है, ये पता कैसे लगाओगे? ठीक है, ये हाई अलार्म का बज रहा है तो आपको डिफ्रेंशिएट कैसे करोगे कि ये एयरवे की पैथोलॉजी की वजह से हो रहा है या कोई लंग्स की पैथोलॉजी हो रही है, कुछ क्या हो रहा है, कैसे पता लगेगा? इस समय काम आता है अपने इंस्पिरेटरी होल्ड बटन। अगर पेशेंट वॉल्यूम कंट्रोल है, वॉल्यूम कंट्रोल मोड पर है, तो ये बटन आपके बहुत ही काम आने वाला है। आप इस बटन को दबाओ, इंस्पिरेटरी होल्ड कराओ पेशेंट का 2 to 3 सेकंड, मतलब उसके अंदर कुछ भी नहीं आया, रेस्पिरेशन नहीं गया, तो जो रिमेनिंग जो बचेगी, दो इनसाइड की जो एयर्स है वो बचेगी, जो भी अंदर एयर है वो बचेगी। उसके बाद ग्राफ क्या है, ग्राफिकल पिक्चर्स चेंज हो जाएगी। अब दो तरह की पिक्चर सामने आएगी। एक तो ये पिक्चर सामने आएगी कि इसमें इसका हाई पीक प्रेशर ज़्यादा है, लेकिन प्लेट टू प्रेशर नॉर्मल है। समझ रहे हो? ये तो आपको लेस देन 25 ही रह रहा है, लेकिन ये मोर देन 15-20, मतलब जो नॉर्मल आप 35 आप जो नॉर्मल चल रहा था उससे बहुत ज़्यादा चला गया। तो ये पैथोलॉजी का मतलब, ये प्लेट टू प्रेशर तो नॉर्मल है, नॉर्मल प्लेट टू प्रेशर, बट वेरी हाई पीक जा रहा है, नॉर्मल से ज़्यादा जा रहा है। तो इसका क्या मतलब है? लंग्स की पैथोलॉजी ठीक है, लंग्स में कोई इशू नहीं है, लेकिन इसमें इशू है, पीक प्रेशर ज़्यादा आ रहा है, हाई पीक आ रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि दिस प्रॉब्लम इन द एयरवे, रेजिस्टेंस में प्रॉब्लम है। एयरवे में क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है आपको पता है? एयरवे की प्रॉब्लम होगी। एयरवे की प्रॉब्लम मतलब या तो ट्यूब से होगी, ट्यूब किंग, वेंटिलेटरी सर्किट, या सक्शन या सिक्रीशन से ऑब्स्ट्रक्शन होगा। ठीक है, ये 3 चीज़ें हो सकती है। तो आपको उस पर ध्यान देना चाहिए कि अगर आपका प्लेट टू प्रेशर तो नॉर्मल है, द प्लेट टू प्रेशर इज द प्रेशर नीडेड टू रिमेन द लंग इन्फ्लेटेड, तो ये तो नॉर्मली आ रहा है, तो ये मतलब इसका लंग्स की कोई पैथोलॉजी नहीं है, पीक प्रेशर की दिक्कत है, तो आपको वो सॉल्व करना है। एक तो ये पिक्चर आएगी, तो आपको इससे आपने इंस्पिरेटरी होल्ड बटन दबाया तो आपको पिक्चर दिख जाएगी, प्लेट टू प्रेशर दिख जाएगा, प्लेट टू प्रेशर नॉर्मल है और पीक इसका मतलब बहुत ज़्यादा आ रहा है, तो नॉर्मल से बहुत ज़्यादा आएगा। तो आप अपने एयरवे को चेक करिए, कोई सिक्रेशन आ रहा है, कोई ऑब्स्ट्रक्शन किसी चीज़ से, ऑब्स्ट्रक्शन म्यूकस प्लग आ चुका है, या वेंटिलेटर के अंदर कई बार आप देखोगे तो पानी होता है, वो एक्सपिरेटरी में से लिम से निकालो, और आपको उसी एयरवे में पैथोलॉजी देखनी है। ठीक है, या उसकी ट्यूब की साइज छोटी ले लिया आपने तो उससे भी रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा। इज द प्रॉब्लम ऑफ द रेजिस्टेंस, द बेसिक थिंग इज रेजिस्टेंस। और आपको मैंने एक बार पहले बता रखा है, एक बेसिक सिंपल लैंग्वेज में रेजिस्टेंस बोलेंगे। एक इस इमेज को भी याद रखिए, रेजिस्टेंस की कई भी बात आई तो अपर एयरवे की कोई दिक्कत होगी, कोई ट्यूमर वगैरह कुछ भी हो सकता है, तो ये दिक्कत है। अब बात करते हैं, अगर उसमें दूसरी पिक्चर समझ में आ गई कि उसमें हाई पीक ऊपर जा रहा है और प्लेट टू प्रेशर भी ऊपर जा रहा है, प्लेट टू प्रेशर ऊपर जा रहा है, इसका मतलब प्रेशर, मतलब लंग्स के अंदर प्रेशर बहुत ज्यादा हो चुका है। तो इसका मतलब अब वो दिक्कत किसकी हो गई? अब दिक्कत है लंग्स की कोई पैथोलॉजी, यानी कि इंटरस्टिशियल कोई लंग डिजीज होगा। ARDS में ऐसी पिक्चर आती है, तो हाई पीक और प्लेट टू प्रेशर दोनों हाई है, तो दोनों प्रेशर हाई है, आपने इंस्पिरेटरी होल्ड बटन दबाया और ऐसी पिक्चर आई कि प्लेट टू प्रेशर ज्यादा आ रहा है। अगर इफ प्लेट टू प्रेशर इज मोर देन 30, 100% इसको कोई इंटरस्टिशियल लंग डिजीज है, उसको वॉल्यूट्रोमा और बैरोट्रोमा होने से आप बचा सकते हो अगर आपने उसका प्रेशर वगैरह कम किए। तो ये अलार्म बहुत इंपॉर्टेंट है, अलार्म को आप साइलेंट नहीं करना है, आपको अलार्म के क्या पैथोलॉजी हो रही है, क्या रीजन है, वो आपको सॉर्ट आउट करना है। तो इस समय इंस्पिरेटरी होल्ड काम आता है। वाइवा में क्वेश्चन पूछा जाता है कि वेंटिलेटर पर इंस्पिरेटरी होल्ड से आप क्या चेक करोगे? इंस्पिरेटरी होल्ड से अपने चेक कर सकते हैं प्रेशर्स, प्लेट टू प्रेशर आप चेक कर सकते हैं, और उससे आप लंग्स की या एयरवे रेजिस्टेंस की इशू है या अंदर या लंग्स की इशू है वो बता सकते हो। तो एक तो बात खत्म होगी इंस्पिरेटरी होल्ड की। वापस धीरे धीरे वापस वीडियो को आप देखना, लेकिन आपको इस ग्राफ से समझ में आ जाएगा, प्लेट टू प्रेशर नॉर्मल है और ये पीक ज्यादा आ रही है, तो आपके क्या है? एयरवे की दिक्कत है, एयरवे। ठीक है, ट्यूब में सिक्रेशन हो गया, कोई ऑब्स्ट्रक्शन है, वेंटिलेटर सर्किट, और प्लेट टू प्रेशर ज्यादा आ गया, तो इसका मतलब इज लंग्स पैथोलॉजी, और आपको उस पर ध्यान देना है। अब बात करेंगे एक्सपिरेटरी होल्ड का क्या काम आता है। मैंने लिखा हुआ ऑटोपीप। ऑटोपीप का मतलब क्या होता है, किसी को पता है? ऑटोपीप मतलब नॉर्मल क्या होगा, पीप एक्स्ट्रा। नॉर्मली पीप क्या होती है? पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर, मतलब जो लास्ट में जो प्रेशर रह जाता है तो एंड में, मतलब लंग्स के एल्वेओलाई को कोलैप्स होने से बचाए, उसको अपने पॉजिटिव एंड ये कहते हैं, पीप कहते हैं। और या उसका दूसरा नाम इंट्रिंसिक पीप है, मतलब पेशेंट खुद के अंदर ही डेवलप होने लग जाती है पीप, मतलब एक ग्राफ चलते चलते वो एक और अपने आप से लेने लग जाता है। मान लो आपने पीप सेट करी है 2 की, पर उसमें अपना आप आपने सेट 4 आ गई, या 4 सेट करी तो 6 पीप हो गई। तो एक मिनट मैं आपको बताता हूँ, एक पहले क्लिनिकल सीनियर से बाद में आपको इमेज, आपको थ्योरेटिकल जब तक आपको ग्राफ क्लियर नहीं होंगी, आपका प्रेशर टाइम का ग्राफ है, ये नॉर्मली पीप इतनी है, आपको ध्यान है, ये पीप आपने सेट करी है, आपको ग्राफ एक और मैंने डिस्कस किए थे, इतनी पीप है, ये गए पी हाई पीक प्लेट टू प्रेशर। लेकिन अब आपने तो सेट इतना ही किया है ना, कितनी भी वैल्यू आपने सेट की, लेकिन इसने अपना आप इतना ले लिया, अपने आप ऊपर चला गया ये, और ये ग्राफ इतना, ये जो है इतना गैप इसने ले लिया, तो अब आप कह सकते हो पेशेंट ने डेवलप, ये है ऑटोपीप
है ना, समझ गए इस बात को। और फ्लो वॉल्यूम ग्राफ में, फ्लो वॉल्यूम टाइम का जो ग्राफ है स्केलर का, इसमें आप कैसे देख सकते हो कि ये वॉल्यूम का ग्राफ चल रहा है, नॉर्मल ग्राफ ऐसा है। लेकिन एक और आप क्या देखते हो कि जो एक्सपिरेशन वाला पार्ट है ये खत्म ही नहीं हुआ, ये खत्म होने से पहले ही इसने एक साइकिल स्टार्ट हो गई। इसका मतलब पेशेंट के अंदर इंट्रिंसिक पीप डेवलप हो गई है। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। इंट्रिंसिक पीप डेवलप इन ग्राफ से, फ्लो वॉल्यूम या प्रेशर वॉल्यूम ग्राफ से आपको पता लग जाएगा। पेशेंट की आपने पीप सेट करी हुई है, आप चेक करोगे आपने पीप सेट करी है मान लो 5 की, लेकिन जब आप एक्सपिरेटरी होल्ड बटन दबाओगे, एक्सपिरेटरी होल्ड है बटन दबाओगे, तो आपको सामने क्या दिखेगी, उसमें एडिशनल वैल्यूज का एक ऑप्शन आएगा मेन्यू में। आपको थ्योरी पता है तो आप वेंटिलेटर पर आप देखोगे ना तो आपको ग्राफ आईडी लग जाएगा। एक्सपिरेटरी होल्ड दबाओ, 2 to 3 सेकंड अपना आप रुकता है, वो ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाए। जैसे ही देखोगे ना सामने आपके वैल्यूज आने लग जाएगी, 8 आ जाएगी। तो आप क्या मानोगे, आपने सेट तो 5 की थी लेकिन उसमें पीप 8 की डेवलप हो रही है, इसका मतलब 3 उसमें ऑटो पीप है। ऑटो पीप है मतलब अंदर खुद में जनरेट हो रही है। तो डिफिकल्टी इन एक्सेलेशन, वो ढंग से एक्सेल नहीं कर पा रहा, एक साइकिल खत्म नहीं हो रही उससे पहले उसकी दूसरी साइकिल स्टार्ट हो जा रही है। तो ये एक्सपिरेटरी होल्ड से आप पता लगा पाओगे उसमें कितनी ऑटो पीप है। और एक दूसरा आपको क्लिनिकल सिनेरियो में आपको बताता हूँ कि आप पेशेंट आपका नॉर्मली वॉल्यूम कंट्रोल मोड पर है या किसी मतलब बहुत लॉन्ग सेडेट और सडनली वो हीमोडायनामिक अनस्टेबल हो जाता है और आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है। उसका न्यूमोथोरेक्स आपने देख लिया, कोई थोरेक्स नहीं है, टेंशन न्यूमोथोरेक्स नहीं है और वाइटली वो स्टेबल, लेकिन सडनली वो कोलैप्स होने लग जाता है। तो इसका रीजन है कि उसके अंदर पीप डेवलप हो चुकी है, इंट्रिंसिक पीप या ऑटो पीप जो बोलेंगे। तो उसकी वजह से वो सारी उसकी पैथोलॉजी स्टार्ट होगी है, आपकी जो डिसिंक्रोनी हो चुकी है वेंटिलेटर की। तो आपको वो ध्यान में रखते हो आप क्या करोगे, उसका ट्रीटमेंट आपको सबसे पहले दिमाग में जाना चाहिए कि भाई ये ऑटो पीप जनरेट हो गई, नॉर्मल पेशेंट था, आपको न्यूमोथोरेक्स नहीं है और कहीं से कोई सर्किट में दिक्कत नहीं है, वाइटल जिसके स्टेबल थे फ्यू मिनट्स बैक और सडनली डेवलप हुआ है। तो आप सबसे पहले एक बार ऑटो पीप को देखोगे, एक्सपिरेटरी होल्ड से आपको पता लग जाएगा। और आपको पता लग रहा है कि ऑटो पीप है तो आप डिस्कनेक्ट करोगे वेंटिलेटर से फॉर द फ्यू सेकंड, 5 to 10 सेकंड पेशेंट को डिस्कनेक्ट करो, मतलब एक्स्ट्रा आप इंस्पिरेशन नहीं दोगे, एक एक्सपिरेटरी साइकिल उसकी खत्म होने दो। उसके बाद क्या करोगे, आप इंस्पिरेटरी और एक्सपिरेटरी रेशियो को इंक्रीज करोगे। अगर उसका रेशियो 1 आपने जो सेट कर रखा 1:2 है तो आप इसको 1:3 करो, ठीक है, या 1:3.5, जितना भी उसको मतलब एक्सपिरेशन को टाइम दो। 1 सेकंड एक्सपिरेशन का है तो 3 सेकंड आपको उसको देना होगा। तो आपको ग्राफ समझ में आ गया। एक साइकिल खत्म होने से पहले दूसरी साइकिल स्टार्ट हो जाएगी फ्लो वॉल्यूम टाइम में, और प्रेशर में आपको जितना आपने सेट कर रखा होगा उससे इतना ये ज़्यादा आ जाएगा। तो ये आपको एक बार ये पिक्चर समझ में आ जाएगी, फिर आप वेंटिलेटर में देखोगे तो आपको कहानी समझ में आ जाएगी ये क्या बताना चाह रहा हूँ मैं भी। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको नज़रअंदाज नहीं करना है, आपको ऐसे इग्नोर नहीं करना है कि भाई अलार्म बज रही है वेंटिलेटर में, कोई अलार्म बज रही है तो कोई रीज़न है, उसमें सेफ्टी फीचर्स है वेंटिलेटर का। ये इमेज याद कर लो, प्रेशर में इतना इंक्रीज हो जाएगा, फ्लो वॉल्यूम ये खत्म नहीं होगा। और प्लेटू प्रेशर और पीक प्रेशर मैंने आपको बता ही दिया। ये 2 ही ग्राफ है, केवल और केवल ये 2 ही ग्राफ है। वेंटिलेटर में मैंने आपको पहले बता रखा है, टोटली तो 5 ग्राफ होते, 3 स्केलर और 2 लूप्स है। मेरे पिछली वीडियो में है, वो आपको पता लग जाएगा, वो मैंने एक्सप्लेन अच्छे से कर रखा है। और हाई पी पिक और ये हाई प्लेटू प्रेशर दोनों ही ज़्यादा है तो लंग्स की पैथोलॉजी है। तो इससे रिलेटेड मेरा आज का डिस्कशन था। होप आपको ये ट्रबल शूटिंग, ये वेंटिलेटर सीरीज पसंद आ रही है। कुछ एक्स्ट्रा कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर सकते हो, और चैनल को आपको अगर पसंद आ रहा है तो आप प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू सो मच।